मम्मी जी, अरे मोटर तो अपना बिल्कुल ठीक है, पानी भी जा रहा है ऊपर। हाँ टंकी में पानी जा रहा है, पर टंकी में पानी भर नहीं रहा। अरे पाइप काट दिया बंदरों ने। हाँ तो फिर पाइप तो लीक है, जैसे टंकी में पानी भर रहा है वैसे सारा टंकी का पानी बाहर निकल जा रहा है। हाँ हम 2 दिन से वैसे ही परेशान हो रहे हैं, तो एक काम करता हूँ, प्लम्बर को बुला लेता हूँ, वो पाइप जोड़ देगा, फिर पहले जैसे हो जाएगा अपनी टंकी। हाँ मैं जाकर बुला के लेकर आता हूँ, हम वैसे ही तंग हो रहे हैं। किसको? अच्छा, राजू प्लम्बर को। हाँ ठीक है, उसको बुला लाऊंगा। हाँ मैं जा रहा हूँ।